बात करते हैं सबसे पहले शुगरलैंड की, जहां के एरिया ऑस्टिन पार्कवे में कल रात को गिरी है बिजली, जिसके कारण एक ब्रिक वॉल कोलैप्स हुई है। शुगरलैंड चर्च में हुई है ये वॉल कोलैप्स जब स्टॉर्म मूव किए एरिया में से, और पुलिस के अनुसार ये बिजली गिरी है शॉर्टली आफ्टर 8 PM कल रात को। और ये इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है फर्स्ट कॉलोनी बाइबल चर्च में, जो कि लोकेटेड है ऑस्टिन पार्कवे और सेटलर्स बुलेवार्ड पर, जिसके कारण इम्पैक्ट हुई है आउटर वॉल चर्च की पार्किंग लॉट की तरफ से, जिसके बाद आउटडोर स्टेयरकेस भी तबाह हुआ है गिरने वाले डेब्री की वजह से।